अस्सलाम वालेकुम। ये मीरपुर खास मेन चार मीनार चौक बरसात काफ़ी जो सो उठी आई है। तकरीबन कलाक जो तमाम तेज़ बरसात अञा भी जो मौसम भरी पई है। ये ॾिसी सघो था शहर की हालत। ये ॾिसी सघो था बरसात तमाम जाम उठी है। हिते ही रोड जो है सो कुछ मथां वारो है। हिते पानी ॾिसी सघो था पर हेठि अञा पानी वधीक था। हिन चौक खां हेठि पानी अञा चार मीनार चौक खां हेठि तमामु वधीक पानी।